है गाइस। तो गाइस आज मेरी खाने के वीडियो में है गाइस, देख सकते हो चिकन बिरयानी, बॉयल एग, चिकन करी, सलाद में है गाइस ग्रीन चिली, टमाटो, ऑनियन। तो गाइस अगर मेरे वीडियो आप लोगों को अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर लेना और एक कमेंट भी भेज देना। तो गाइस शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
तो गाइस मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए